हेलो दोस्तों, मैं मिक्स वेज बनाने जा रही हूँ। देखिए कितना चटपटा कितना टेस्टी बनाती हूँ मैं। और मेरा मिक्स वेज कितना देखने में कितना टेस्ट देखिए कितना अच्छा है। और देखिए मैं मिक्स वेज शिमला मिर्च ली हूँ, गाजर ली हूँ, गोभी ली हूँ, पत्ता और मटर ली हूँ, बीन्स ली हूँ। देखिए इतना इतना आप डालिए। मिक्स वेज बहुत टेस्टी बहुत मस्त होगा। देखिए बन के तैयार हो गया है, कितना अच्छा कितना चटपटा बन के तैयार हो गया है। और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा दोस्तों। और पूरा वीडियो देखने के लिए नीचे लिंक है, आप जाकर देख सकते हो।